गाइस एक छोटे क्रिएटर का खुशी सबसे ज़्यादा तब होता है जब कोई उसका चैनल को सब्सक्राइब कर देता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा खुशी तब होता है जब उसका वीडियो पे कोई कमेंट करता है। लेकिन हम छोटे क्रिएटर चाहे जितना मेहनत कर ले, लेकिन हमारे वीडियो पे कौन कमेंट करेगा भाई। सब्सक्राइबर तो भूल ही जाओ भाई, हम छोटे क्रिएटर को कोई सपोर्ट नहीं करता यार।